ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਹੈ? ਤਿੰਨ ਬੰਦ ਨੇ, ਚਾਰ ਕਿੰਨੇ ਕਿੰਨੇ? ਹੈਲੋ, ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ ਜੀ ਜੀ, ਠੀਕ ਠਾਕ ਗੱਲਾਂ ਸ਼ੁਕਰ ਜਨਾਬ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਾਓ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਜੀ, ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕੌਣ ਕਿੱਥੇ ਮੈਂ ਬਹਿ ਗਿਆ, ਕਿੰਨੇ ਵਜੇ ਬੈਠਾ ਤੇ ਨਾਲ ਦਾ ਕਿੱਥੇ ਜੀ? ਕਿੰਨੇ ਵਜੇ ਬੈਠਾ ਜੀ? ਜੀ ਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਦੋਸਤੋ ਜੀ, ਸ਼ੇਖਪੁਰਾ ਬਿਜਨਸ ਸੇ ਮਲਕ ਅਦੀਮ ਇੱਕ ਮਰਤਬਾ ਫਿਰ ਮਲਕ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦ ਕੇ ਸਾਥ ਆਪਕੀ ਖਿਦਮਤ ਮੇਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ ਜੀ। ਦੋਸਤੋ ਇਸ ਵਕਤ ਮੈਂ ਅੱਜ ਛੋਟਾ ਸਾ ਸ਼ੌਕ ਥਾ ਭਾਈ ਸੁਲਤਾਨ ਭਾਈ ਕਾ, ਸੁਲਤਾਨ ਭਾਈ ਗੁਜਰ ਹੈ ਆਫ ਡੇਰਾ ਕੇਰਵਾਲਾ ਸ਼ੇਖਪੁਰਾ, ਤੋ ਉਨਕੀ ਛੱਤ ਸੇ ਅਭੀ ਹਮ ਆਪਕੀ ਖਿਦਮਤ ਮੇਂ ਹਾਜ਼ਰ ਥੇ, ਔਰ ਉਨਕਾ ਜੋ ਛਟਾ ਕਬੂਤਰ ਹੈ ਵੋ ਆਪਕੋ ਹਮਨੇ ਬੈਠਤੇ ਹੋਏ ਦੇਖਾ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਸੇ ਨੀਚੇ ਥਾ, ਜਬ ਇਨਕਾ 2 ਵਜੇ ਕਬੂਤਰ ਆਇਆ ਥਾ ਤਬ ਸੇ ਯੇ ਕਬੂਤਰ ਨੀਚੇ ਥਾ, ਔਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛਾ ਮਜ਼ਾ ਦੀਆ ਇਸ ਕਬੂਤਰ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਸੇ ਯੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਬੂਤਰ ਉੜ ਰਹਾ ਥਾ, ਤੋ ਅਭੀ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਜੋ ਕਬੂਤਰ ਬੈਠਾ ਅਭੀ ਨੀਚੇ ਉਤਾਰਤੇ ਹੈ ਉਸਕਾ ਸ਼ੌਕ ਵੀ ਕਰਵਾਤਾ ਹੂੰ। ਯੇ ਮੈਂ ਦੋਸਤੋ ਆਪਕੋ ਇਸ ਵਕਤ ਛੱਤ ਕਾ ਵਿਊ ਦਿਖਾ ਰਹਾ ਹੂੰ, ਯੇ ਦੋਸਤੋ ਡੇਰਾ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਸ਼ੇਖੂਪੁਰਾ ਮੇਂ ਗੰਗ ਰੋਡ ਪਰ ਯੇ ਵਾਕਿਆ ਡੇਰਾ, ਔਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੱਕ ਸਿਟੀ ਕਾ ਇੱਕ ਹਿੱਸਾ ਉਹ ਬਣ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਔਰ ਯੇ ਦੇਖੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਊਟਸਾਈਡ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸੈਟਅਪ ਤਿਆਰ ਕੀਆ ਨੇ ਆ, ਅਭੀ ਇਨਕਾ ਦੋਸਤੋ ਇੱਕ ਕਬੂਤਰ ਉੱਪਰ ਹੈ ਆਜ ਨਾ, ਅਸਲ ਮੇਂ ਜੀ ਦੋਸਤੋ ਆਜ ਮੈਂ ਬਤਾਤਾ ਚਲੂੰ ਕਿ ਆਜ ਅਸਲ ਮੇਂ ਨਾ ਯਹਾਂ ਪੇ ਸ਼ੇਖੂਪੁਰਾ ਮੇਂ ਬਾਦਲ ਕਾਫੀ ਥੇ, ਸੁਬਹਾ ਕੀ ਗੈਰ ਵੀ ਥੀ, ਔਰ ਜਿਸਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਕਬੂਤਰ ਜੋ ਇਹਨੂੰ ਇਨਕੇ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਹੋਏ, ਬਾਕੀ ਆਡ ਗਰਿਓਂ ਕਿ ਆਜ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਥਾ ਔਰ ਜਿਨਮੇਂ ਸੇ ਇਨਕੇ ਆਪਸ ਮੇਂ ਬਾਜ਼ੀਆਂ ਵੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਥੀ, ਤੇ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਆਜ ਨਾ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਬਤਾਤਾ ਚਲੂੰ ਕਿ ਆਜ ਜੋ ਇਨਕੇ ਕਬੂਤਰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਰਕੇ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਫਿਰਦੇ ਰਹੇ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਇਹ ਸਮਝਦਾ ਹੂੰ ਕਿ ਇਹ ਬੜੀ ਬਹਾਦਰੀ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿ ਕਬੂਤਰ ਸਾਹਮਣੇ ਉੜਤੇ ਹੋਏ ਇਤਨਾ ਟਾਈਮ ਕਰਨਾ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਮੌਸਮ ਤੋਂ ਆਜ ਕਾਫੀ ਨਰਮ ਹੈ ਪਰਸੋਂ ਕੀ ਨਿਸਬਤ, ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਬਾਦਲ ਪੜਾ ਥਾ ਔਰ ਹਲਕੀ ਫੁਲਕੀ ਸ਼੍ਰੀ ਸ਼ੇਖੂਪੁਰਾ ਮੇਂ ਬਾਰਿਸ਼ ਵੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਪੰਜਾਬ ਹੁਣ ਜ਼ਰਾ ਕਬੂਤਰ ਦਿਖਾਓ ਜੀ। ਦੋਸਤੋ ਅਭੀ ਛੱਤ ਪੇ ਆਪਕੋ ਲੀਏ ਚਲਤੇ ਮਲਕ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦ ਸਾਹਿਬ ਆਪਕੋ, ਔਰ ਇਸ ਛੱਤ ਕਾ ਥੋੜਾ ਸਾ ਵਿਜ਼ਿਟ ਵੀ ਕਰਵਾ ਦਿੱਤੇ, ਜੋ ਕਬੂਤਰ ਅਭੀ ਬੈਠਾ ਹੈ ਉਸਕਾ ਸ਼ੌਕ ਵੀ ਕਰਵਾ ਦੇ ਜੀ, ਭੈਣ ਜਾ ਹੁਣ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਆਇਓ ਬਹਿ ਜਾਓ ਜੀ। ਸੁਲਤਾਨ ਭਾਈ ਚਲੇ ਜੀ। ਦੋਸਤੋ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਇਸ ਕਬੂਤਰ ਕੋ ਦੇਖਤੇ ਹੋਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸਾਹਮਣੇ ਥਾ ਕਬੂਤਰ ਜਬ ਸੇ ਹਮ ਆਏ, ਕਾਫੀ ਹੀਟਾਂ ਲਗਾਈ ਇਸਨੇ।
जी दोस्तों ये कबूतर है जो भी बैठा है। माशाल्लाह अभी भी फिट है। तीन बाईस पे बैठा ये। जी दोस्तों बताता चलूँ मैं आपको कि ये सुल्तान भाई की 6 माह की तैयारी है, नई छत बनी है अभी, इंशाल्लाह मज़ीद डेवलप होगी ये छत। मैं सुल्तान भाई की गुडलक को दा देता हूं जनाब कि ये 6 माह में तैयारी करके माशाल्लाह अच्छी पोजीशन में आ रहे हैं। ये 10 घरों का काप है इनका, बिल्कुल पास पास ही घर हैं और बड़ा अच्छा शौक हो रहा है, सबके कबूतर देख रहे हैं हम। ये कबूतर देख रहे हैं अभी माशाल्लाह फिट है, 3:22 पर बैठा है ये। जी आज़म भाई ये टूर्नामेंट में उड़ा हुआ है, शेखपुरा में टूर्नामेंट उड़ा हुआ है, छोटा सा एक टूर्नामेंट है 10 छतों का, एक ही मोहल्ले की छतें हैं। और जनाब इन्होंने दावा दी थी आज हमें सुल्तान भाई ने, इन्होंने कहा जी हमारा शौक भी दिखाएं, और 6 माह की तैयारी है इनकी जनाब। और इनका ये छठा कबूतर बैठा है। और ये भी बताता चलूं जनाब कि इधर मौसम भी ख़राब हुआ था, सुबह काफ़ी ज़्यादा बादल आ गए थे। जी माशाल्लाह जब से हम आए हैं इस कबूतर को सामने देखा था हमने, और बड़ी अच्छी परवाज दे के बैठा है, काफ़ी दफ़ा इसने ऊपर नीचे लड़ाई चढ़ाई की है जी। जी माशाल्लाह देखें लग ही नहीं रहा उड़ के आया, अभी बैठा है 3:22 पे बैठा है माशाल्लाह। अभी इनके और भी टूर्नामेंट हैं, 20 को है, 24 को है, फिर आपको इस छत से शो करवाएंगे हम इंशाल्लाह। जी मलिक शहजाद साहब शुक्रिया जनाब। माशाल्लाह बड़ी अच्छी तैयारी है इनकी जी, 6 माह में नई छत बना के, और माशाल्लाह छत का व्यू जो बहुत ही अच्छा है आपको दिखाता चलूं, पहले भी दिखाया मैंने। और बड़ा मज़ा आ रहा है जनाब ये टूर्नामेंट देखने का, क्योंकि पास पास ही छतें हैं, और अभी आवाज़ आई नीचे से जी वो दूसरे घर का कबूतरे को निकला है जी।
और एक दो घरों के सारे सारे कबूतर बैठ गए। कुछ घरों के दो ऊपर हैं, कुछ के तीन ऊपर हैं। और अब सुल्तान भाई की एक मादी है जो ढाई बजे नीचे आई हुई थी, वो ऊपर गई हुई है। इंशाल्लाह वो भी बैठती है तो आपको शो करवाते हैं। जी दोस्तों, ये एसू की हमारी पहली कवरेज है और ये छोटा सा कप है और माशाल्लाह शौक अच्छा है इनका, परवाज़ें भी अच्छी हुई हैं इनकी। ये कबूतर जो आज उड़े हुए थे सारे, ये बच्चा बैठा है 2:04 पे। ये बिल्कुल छोटा सा बच्चा है, मैंने पकड़ के देखा है जैसे हवा और कागज एक ही बराबर है इसका। जी शुक्रिया दोस्तों जो मेरे साथ लाइव जुड़े हैं, उनका बहुत बहुत शुक्रिया जनाब, उनका तहे दिल से शुक्रिया, जो हमारा शौक पसंद करते हैं, जो हमारी लाइव कवरेज पसंद करते हैं और हम उनके लिए ही जनाब ये मेहनत करते हैं। और हमारी वीडियो को शेयर ज़रूर किया करें, ये मेरा पैगाम है जनाब आपको। ये आपका हमारे साथ प्यार का इजहार होगा आप हमारी वीडियो शेयर करेंगे। जी दोस्तों, इसके साथ ही मैं इजाज़त चाहूँगा आपसे, और जब तक इनका ये दूसरा सातवां कबूतर जो है सामने आ जाए तब तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ। फिर जुड़ते हैं आपके साथ लाइव और आपको शौक दिखाएंगे गाय बगाए। माशाल्लाह मज़ा आ रहा है ये शौक देखने का, क्योंकि बिल्कुल पास पास छतें हैं, इसी एरिया में सारी छतें हैं। समझ लें कि जैसे एक मोहल्ले का ये टूर्नामेंट है और दस छतें हैं। माशाल्लाह बड़ा अच्छा शौक हो रहा है, आपस में इनकी बाजियां भी लगी हुई हैं। लो जनाब, मैं चाहता हूँ इसके साथ ये इजाज़त आपसे, और फिर लाइव जुड़ते हैं आपके साथ जनाब जब तक इनका कबूतर आता है। ठीक है, इसके साथ ये इजाज़त दें मलिक शहज़ाद और मलिक अदीम को जनाब, अल्लाह हाफिज़।